अगर प्लम्बर भाइयों का साथ नहीं होता तो क्या होता? अब फैसला आपका। प्लम्बर भाइयों के श्रम का सम्मान कीजिए या फिर स्विमिंग सीख लीजिए। इस वर्ल्ड प्लम्बिंग डे पर प्रिंस पाइप्स करता है श्रम का सम्मान अपने सभी प्लम्बर मित्रों का। हम दे रहे हैं 5,000 से अधिक प्लम्बर मित्रों को 5 लाख रुपए का एक्सीडेंटल इंश्योरेंस। प्रिंस पाइप्स, इंडिया की जीरो डिफेक्ट चॉइस।